खांसी, स्वर भेद आदि का उपचार। धन्वंतरी जी कहते हैं, वासक अर्थात अड़ूसा का रस उदर भाग में पहुंचने पर जीवन की आशा बनी रहती है। ऐसी स्थिति में रक्त और पित्त का क्षय होता है। तब खांसी के रोग से व्यथित प्राणी किस लिए दुखित होता है? अर्थात वासक के रहते खांसी के रोगी को जीवन से निराश नहीं होना चाहिए। शर्करा से युक्त जंगली अड़ूसा और मुद्रिक रस का बना क्वाथ पथ्य है। इसको मिश्री के साथ पान करने से कास अर्थात खांसी, निश्वास और रक्त पित्तज दोष विनष्ट हो जाते हैं। मिश्री अथवा मधु के साथ अड़ूसे का रस का पान करने से रोगी रक्तज दोष पर सफलता प्राप्त कर लेता है। शल्लकी, बेर, जामुन, प्रियाक, आम, अर्जुन और धव नामक वृक्ष की छाल का क्वाथ दूध और मधु के साथ पान करने से रक्त संबंधित रोग दूर हो जाता है। अपने ही रस में भाषित मूल, फल और पत्र सहित निर्गुंडी का सिद्ध घृत पान करके क्षय रोग से क्षीण हुआ रोगी व्याधि रहित होकर देवताओं के समान कांतिमान हो जाता है। हरित की सौंठ, पिप्पली, काली मिर्च और गुड़ मिलाकर बनाए गए मोदक को कासनाशक कहा गया है। इसको खाने से तृष्णा एवं अरुचि का भी नाश होता है। कंटकारी तथा गुड़ुचि से पृथक पृथक निकाले गए 30-30 पल रस में सिद्ध किया गया एक प्रस्त घृत कास रोग का नाशक और अग्नि का दीपन करता है। काली पत्तियों वाली तुलसी, आंवला, शेष सौंठ का चूर्ण मधु के साथ मिलाकर खाने से हिचकी रोग का नाश होता है। जो प्राणी हिचकी और श्वास रोग के रोगी हैं, उनको विष्या अर्थात सौंठ के साथ भारंगी का रस गर्म जल से पीना चाहिए। स्वर भेद होने पर मुख में तिल के तेल में सिद्ध काथे का रस रखना लाभप्रद होता है, अथवा सौंठ के साथ हरित की और पिप्पली का चूर्ण इस रोग में लाभकारी है। मधु के साथ विडंग तथा त्रिफला का चूर्ण वमन रोग को दूर करता है। आम और जामुन की छाल का क्वाथ मधु के साथ पान करने से भी सभी प्रकार के वमन नष्ट हो जाते हैं। ये तृष्णा को भी समाप्त कर देता है। अथवा इस रोग में मधु के साथ त्रिफला चूर्ण का ही सेवन करना चाहिए। यह औषधि तो भ्रम और मूर्छा को भी दूर कर देती है। गाय के दूध, दही, घृत, मूत्र और गोमय से बना पंचगव्य हितकारी होता है। इसका अनुपान मिर्गी और मलग्रह आदि रोगों को नष्ट करता है। कुष्मांड का रस ब्रह्मयष्ठी तथा घृत के साथ पान करने से भी उक्त अपस्मार और मलग्रह आदि के रोग दूर हो जाते हैं। ब्राह्मी रस वचकुष्ठ और शंख पुष्पी के साथ प्रयुक्त पुराना घृत प्राणियों के लिए सेव्य है, क्योंकि यह उन्माद, ग्रहणी और अपस्मार रोगों का विनाशक है।